लाई तो हूँ आज का दिन राय माह रमज़ान फितर बड़ी ख़ुशी से मसरत से कदरी ईदगाह में मनाई गई इसमें हज़ारों की तैदाद में शिरकत करके लोगों ने बड़ी ख़ुशी से मसरत से ईद का है तमाम किया गया और ईद मनाए भी मनाए भी बहुत खुशी से और हर साल की तरह जिस तरह आठ बजे का वक्त दिया जाता था ईद की नमाज का इस बार भी आठ बजे का वक्त अनाउंस किया गया ऐलान किया गया जिसको कदरी के अवाम ने बखूबी इसी वक्त बराबर ईदगाह में आकर के नमाज पढ़ी यानी थोड़ा भी देर एक आधा घंटा भी देर नहीं करें जिस वक्त का टाइम दिया था उसी वक्त आए नमाज़ पढ़े नमाज, नमाज एक आधे घंटे में ख़त्म हो गई उसके बाद जियारत हुए माहौल ऐसा था ऐसा देखने ऐसे लगा ऐसा हुजूम पूरे का पूरा ईद का लोगों से भरा भरा पड़ा था यानी लोग अपने मजारों के पास अपने खबरों के पास अपने आबाजा के पास मरहूमिन के पास जियारत के लिए खड़ी हुई थी जैसे पूरा का पूरा कदरी यहीं पर है ईद के भी और इस तरह अहतमाम जिस तरह लास्ट ईयर किया गया था इस बार भी ईदगह का अहतमाम क्लेंस सफाई ये सब बहुत बेहतरीन तरीक़े से किया म्यूनसपाल्टी वालों ने यहाँ के मुखीम एम एल ए ने भी अपने आप लोगों के साथ आ के यहाँ पर और बखूबी बहुत से बड़ा बड़े इंतज़ाम करने का ऐलान किया है यानी एक परमानेंट स्ट्रक्चर बनाने का ख्याल है उनका ये तो हुकूमत की तरफ से वो जिस तरह से हो सके वहाँ से फ़ंड लेके आएंगे या एम एल ए फंड में लाएँगे एम पी लाइट्स में लाएँगे कहीं से भी ला कर के यहाँ पर पूरा का पूरा फॉर्मानट स्ट्रक्चर बनाने का ख्याल है और कमेटी वालों ने भी इसको बखूबी कबूल किया है और प्लानिंग करने का प्लान डाल प्लान करना है डालना है और एस्टिमेशन बना करके देना है म्यूनसिपाल्टी वालों का सहयोग बहुत अच्छा इंतज़ाम किया भी और इसके साथ साथ शामियाना ये पहली बार क्योंकि इस बार समर वैकेशन रहने से समर ये रहने से तो रहने से शाह महीने का इंतज़ाम बहुत बेहतरीन तरीके से आया है जिसका शुक्र हम सब हैं मैं अपने तरफ से और कर... जय उल फितर नमाज इन गंटल को खचिता ईदगाह मैदान लगी मुस्लिम सोदर अंदर मैदान अमलो, మైదానం అంతా కిటకిటలాడింది మొత్తానికి ఈసారి ఈద్గా మైదానంలో షామియానాలు మన అధ్యక్షులు కర్నల్ నిజాముద్దీన్ అన్నగారు ఎస్ఎంపి గారు వారి ఆధ్వర్యంలో కందికుంట వెంకటప్రసాద్ వారి ఆదేశంతో మన ఎమ్మెల్యే గారి ఆదేశంతో ఈద్గాలో షామియానాలు పర్మనెంట్ స్ట్రక్చర్ కూడా చేస్తామని చెప్పి వాగ్దానం చేసినారు ఆ తర్వాత ఈ రోడ్లు ఎలక్ట్రిసిటీ కోసం మొత్తం అన్ని ఏర్పాట్లు చేయడానికి మన ఎమ్మెల్యే గారు అందరితో చెప్పినందుకు చాలా సంతోషంగా ఉంది ముస్లిం సోదరులకి మన డైమండ్ ఇర్ఫాన్ గారు కూడా నీటి సౌకర్యం ఏర్పాటు చేశారు మన కమిటీ తరఫున మున్సిపాలిటీ వారికి ధన్యవాదాలు చెప్పుకుంటున్నాము అదేవిధంగా మన పోలీస్ డిపార్ట్మెంట్ వారు చాలా చక్కగా అందరికీ డిసిప్లైన్ చేసేందుకు వాడికి కూడా మేము కృతజ్ఞతలు తెలుపుతున్నాము కమిటీ తరఫున అందరికీ శుభాకాంక్షలు మరియు